अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, ये है कैमरी। इसमें चेक लाइट और ट्रैक्शन की लाइट आ रही है, तो इसको हम कंप्यूटर लगा के चेक करते हैं कि इसमें क्या मसला आ रहा है। इसको लगाते हैं पहले कंप्यूटर, इसमें टोयोटा सेलेक्ट करते हैं एशिया में। ये टोयोटा सेलेक्ट कर लिया, ओके कर दिया इसको। ये अब हम 16 पिन कनेक्ट कर लेंगे, ओबीडी 16 पिन कनेक्टर। अब इसमें इसका वर्जन सेलेक्ट कर लेंगे। ये भी वेटिंग कर रहा है, सर्चिंग कर रहा है इसका मॉडल। ये सिस्टम सिलेक्शन पे जाएंगे, पावर ट्रेन पे जाएंगे, इंजन कंट्रोल मॉड्यूल पे जाएंगे। ये भी सर्चिंग कर रहा है, अभी रीड फॉल्ट कोड करेंगे। ये आ रहा है P0302 सिलेंडर 2 मिसफायर डिटेक्ट, यानी कि ये सिलेंडर 2 जो है वो मिसफायर कर रहा है। उसकी कॉइल शॉर्ट है या उसका प्लग शॉर्ट है, इस वजह से आ रही है ये लाइट। अब हम चेक करेंगे इसको, बाहर जाके 2 नंबर सिलेंडर इसका चेक करेंगे कि इसमें क्या मसला आ रहा है। ये 6 सिलेंडर कैमरी है, तो इसमें पीछे वाला 1 नंबर बनता है, आगे वाला 2 नंबर बनता है। तो इसका अब ये 2 नंबर सिलेंडर हम चेक करेंगे इसमें क्या मसला आ रहा है। इसकी कोयल खोलते हैं, इसका प्लग भी खोलते हैं, कोयल और प्लग चेक करते हैं। कोयल सही नज़र आ रही, प्लग चेक करते हैं। कोयल बिल्कुल सही है, कोयल शॉर्ट नहीं है और कहीं से। तो प्लग चेक करते हैं, इसका निकाल के प्लग मसला है या नहीं। इसका प्लग खोला है हमने, और ये प्लग, ये देखें, आप देख रहे हैं प्लग ये शॉर्ट है, जिसकी वजह से 2 सिलेंडर में मिसफायर डिटेक्ट आ रहा है कोड। ये देखें, ये प्लग इसका शॉर्ट हो रहा है, जो साइड में स्पार्क करता है साइड पे। ये अब हम प्लग इसका चेंज करेंगे, प्लग नया लगाएंगे। ये बिल्कुल सही प्लग है, तो ये लगाते हैं अब नया प्लग और फिर गाड़ी को चेक करते हैं। ये मिसफायर होने की वजह से हल्की हल्की मिसिंग कर रही थी गाड़ी, ये प्लग शॉर्ट होने की वजह से। ये अब हमने नया प्लग लगा दिया है इसका, कोयल लगा के फिर दोबारा चेक करेंगे कि गाड़ी ये भी हमारी सही होती है। सामान फिट हो गया बाहर से। अभी दोबारा चेक करते हैं गाड़ी को, ये कोड क्लियर करते हैं हम। इसका कोड हो गया क्लियर। अभी दोबारा रीड फॉल्ट करते हैं, तो नो प्रॉब्लम आ रही है इसमें। गाड़ी को स्टार्ट करते हैं, चेक लाइट और ट्रैक्शन लाइट बंद हो गई दोनों। और इसमें दोबारा रीड करते हैं, ये कोड चला गया और अब इसमें कोई मिसफायर नहीं आ रहा और इस गाड़ी मिसिंग भी नहीं कर रही है।